नमस्ते गाइस, मैं हूं चिराग वेला एंड वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम करने वाले हैं OnePlus 60 की अनबॉक्सिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे OnePlus 60 का बॉक्स जो कि बाहर से आता है। इसमें है कि फिंगरप्रिंट स्कैनर, इसमें है ये 6GB 128GB वेरिएंट विद मिरर ब्लैक कलर। इसकी बैटरी है नॉन रिप्लेसेबल ली पॉलीमर 3700 mAh बैटरी। Moreover, OnePlus 60 is a dual SIM smartphone which support nano SIM in its both slots. तो इंडिया में आपको इसकी कॉस्ट पड़ जाएगी अराउंड 40,000 एंड इसका वेट है 185 ग्राम्स। तो अब हम बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की। इसमें दो कैमरा है, 16MP प्लस 20MP कैमरा, जिसमें क्वालिटी है ऑटो फोकस एंड हाई डायनेमिक रेंज की। और जो सेल्फी लवर्स है, जी हाँ आपने सही सुना, और जो सेल्फी लवर्स है उनके लिए फ़ोन बना है जो कि आपको बहुत इंक्रेडिबल पिक्चर लेने के लिए हेल्प करेगा। अब हम बात करते हैं इसके प्रोसेसर की। तो इसमें है स्नैपड्रैगन 845। इसमें नेक्स्ट लेवल गेमिंग करता है, जैसे कि आपको गेम खेलना है PUBG रेसिंग गेम, तो उसके लिए प्रोसेसर बहुत अच्छा है। So let's open the phone and give a review of it. So जब फ़ोन ओपन होता है तो यहाँ पे वन प्लस का लोगो बना आ रहा है और लिखा आ रहा है पावर्ड बाय एंड्रॉयड। तो यहाँ हमारा फ़ोन खोलते ही आपके डिस्प्ले पे आएगा ये नेवर सेटल ये सब। तो आप देख सकते हैं कि आप तो जब इसे परचेज़ करेंगे तभी आपको पता लगेगा, और मुझे पता लगा जैसे कि इसकी स्क्रीन बहुत ही स्मूथ है चलाने में। हम आपको इसकी साउंड सुनाते हैं। जैसे कि आप इसकी देख सकते हैं वीडियो क्वालिटी इसकी बहुत ही अच्छी आ रही है, आप देख सकते हैं। अब इसकी आपको इसकी वॉइस सुनाते हैं हम। तो देख सकते हैं आप इसकी वॉइस कितनी क्लियर आ रही है। जैसा कि आपने देखा इसकी वॉइस बहुत ही क्लियर है और बहुत ही क्रिस्पी है। सो अब हम आपको इसमें गेम्स खेल के दिखाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसमें गेमिंग मोड तो ये हमें ऑन करना पड़ता है, वैसे ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। देखिए, तो हम इसमें गेम करके दिखाते हैं आपको कि इसमें गेम कैसे चलते हैं। ये मैं यहाँ रुक चुका हूँ। तो आपने देख ली होगी इसकी पिक्चर क्वालिटी कितनी अच्छी आ रही है।